अस्सलाम वालेकुम। बच्चों में बार बार खांसी होने की तीन वजूहात। नंबर वन, वायरल इन्फेक्शंस। नंबर टू, छाती की एलर्जी या जिसे बड़े बच्चों में दमा या ब्रोंकियल अस्थमा भी कहा जाता है। नंबर तीन, छोटे बच्चों में दूध या खुराक का बाहर आना। ये तीन वजूहात हो सकती हैं जिसमें बच्चों में बार बार खांसी हो सकती है। शुक्रिया।